PCSC कडे जाणारी गाडी प्लॅटफॉर्म क्रमांक 2 वरून सुटेल. PCMC को जाने वाली ट्रेन प्लेटफॉर्म संख्या 2 से प्रस्थान करने जा रही है. ट्रेन जो PCMC is going to be platform उसके बाद में सेंड फिर वो जल्दबाजी कर रही है, उसमें थोड़ा सा मोमेंट बना लेता है. अपन कैफे में बोल देते हैं एक्टिंग अच्छा कर रहा है. गलती कर ली उसने लेकिन अगर देख सपोज इसको छोड़ा नहीं रहता, नहीं रहता, बोला नहीं रहता तो आगे चलता है. अरे मैं वापस बहुत पर पड़े जो स्टेशन चप्पल पे ना वो चप्पल पे पैर रखना पापड़ करने में मैंने 15 मिनट का होगा और शाम को
ऐसे ही और माइनस हो गया बोल रहा था। मैंने एक बार थोड़ा ट्राई करके बोल रहा था वो बोला कि फिर उन्होंने रिप्लाई आया कि बाईं तरफ खुलेंगे स्टेशन डोर will open on the left. नहीं यार आपको